नमस्कार, आप देख रहे हैं द यूपी लोकल। मैं हूं यश जैन आपके साथ में। हाल ही में देश में एक घटना हुई है जिसने हर माता पिता को हिलाकर रख दिया है। कोल्ड लिप कफ सिरप पीने से कई मासूम बच्चों की जान चली गई। ऐसे में माता पिता चिंतित हैं कि कौन सी दवाई लेनी चाहिए, नहीं लेनी चाहिए। तो आज हमारे साथ झांसी से बाल रोग विशेषज्ञ डॉक्टर हेमंत यादव जी जुड़े हैं। हम उनसे जानेंगे कि जब बच्चों को खांसी सर्दी होती है तो कौन सी बेसिक चीज़ों का ध्यान रखना चाहिए। सबसे पहले सर आपका बहुत बहुत स्वागत है। सबसे पहले मैं जिस तरह की घटना हुई है इसके लिए वो बच्चों और उनके परिवार वालों के लिए संवेदनाएं व्यक्त करता हूं। जो कि अभी जिस तरह से ये मामला आया है, अभी हमें जो अवेयर होना चाहिए, माता पिता को जो जानना चाहिए कि बच्चों में जो अभी इस टाइम पे सीजनल इलनेस होता है, मेनली वायरल ही होता है, जो कि सेल्फ लिमिटिंग होता है, तो जो 3 से 4 दिन बाद इस खुद से ही ठीक हो जाता है। आप उसके लिए ज़्यादा से ज़्यादा आपको कफ सिरप का ज़रूरत नहीं पड़ता है। आप स्टीम इनहेलेशन या नेजल ड्रॉप का यूज करके भी उससे बच सकते हैं। और खास अभी जो रिसेंट गाइडलाइन बोलती है कि 5 साल से नीचे आपको किसी प्रकार का कोई भी कफ सिरप नहीं लेना है। अगर आपको बाकी कुछ डाउट है तो उसके लिए आपको जो भी पीडियाट्रिशियन होता है, स्पेशली जो बाल रोग विशेषज्ञ होते हैं, उनसे ही आपको सलाह लेनी होती है। सर कई माता पिता क्या करते हैं, मेडिकल पे चले जाते हैं, बिना किसी डॉक्टर की सलाह के दवाई ले आते हैं, सिरप ले आते हैं और बच्चों को दे देते हैं। वो किस हद तक गलत है या सही है, उस पर आप क्या कहेंगे? देखिए, जिस तरह से बीमारी होती है, हमेशा क्या करना चाहिए कि बच्चों को एक अच्छे डॉक्टर के पास ही ले जाना चाहिए, जिसके पास प्रॉपर डिग्री हो, जो पीडियाट्रिशियन हो, उसके पास हम ले जाएं। उसके साथ में जो वो हमको सलाह दे, हमें वो मानना चाहिए। बाकी कफ सिरप जो हमें 5 साल के नीचे यूज नहीं करना है, ये हमें हमेशा ध्यान रखना चाहिए। और आगे जो हमारे पास ऑप्शन में, उसमें स्टीम इनहेलेशन होता है, हमारे पास हम काढ़ा बना सकते हैं, ये सब भी यूज कर सकते हैं। वो बच्चों के लिए इतना हानिकारक नहीं होते हैं। सर बच्चों में सर्दी खांसी बहुत आम बात है और आम बीमारी होती रहती है, तो ऐसे में माँ बाप को कौन सी बेसिक चीज़ें हैं जिनका ध्यान रखना चाहिए बच्चे की सेहत को लेकर? देखिए, खांसी जुकाम जो होता है वो मेनली वायरल इलनेस होता है, तो उसमें हमारे प्रिकॉशन में जैसे बच्चे की एक तो इम्यूनिटी अच्छा होना चाहिए, खान पीन पे ध्यान रखना चाहिए, साफ़ सफाई का ज़्यादा होता है, क्योंकि बरसात के सीज़न में ही मेनली जो इलनेस होती है, कफ कोल्ड खांसी जुकाम जो होता है वो फैलता है। तो हमें साफ़ सफाई पे काफ़ी ध्यान रखना चाहिए। ठंडी चीज़ें बच्चों को अवॉइड करना चाहिए। बच्चों को जो पोषक चीज़ें होती हैं जिससे कि बच्चे की इम्यूनिटी बहुत अच्छी हो, वो सारी चीज़ें देनी चाहिए, जिससे कि बच्चे कम से कम इन्फेक्शन बच्चों को हो, या किसी बच्चे को हो गया तो उस बच्चे को थोड़ा सा दूर रखना है कि दूसरे बच्चों को इन्फेक्शन ना फैले। ये सब चीज़ें हमें ध्यान रखनी है। सर जैसे आपने कहा कुछ बच्चों को अगर इन्फेक्शन हो गया तो उसके कोई लक्षण है जिससे हमें पता चल पाए कि अब इन्फेक्शन हो रहा है, कोई बीमारी जो है वो गंभीर स्थिति में जा रही है, तो हमें जल्द से जल्द डॉक्टर को दिखाना चाहिए? हाँ, जैसे अगर बच्चे को खांसी जुकाम हुआ है, वो तो वायरल इलनेस में आता है। अगर बच्चे को सांस लेने में भी तकलीफ बढ़ रही है तो हमें जल्द किसी भी बाल रोग विशेषज्ञ से सलाह ले सकते हैं उसके लिए। किसी भी वार्ड विशेषज्ञ से या आसपास नज़दीकी अस्पताल में जाकर सलाह ले लें। बच्चे को अगर उल्टी खांसी दस्त वगैरह ऐसी कुछ तो जाके सलाह ले लें। ठीक है सर, अभी हमारे साथ जो है झांसी के बाल रोग विशेषज्ञ हेमंत यादव जी जुड़े थे। डॉक्टर हेमंत यादव ने हमें काफ़ी ज़रूरी जानकारी बताई कि हमें किन चीज़ों को ध्यान रखना चाहिए और किन चीज़ों का नहीं। बच्चों की सेहत से हमें मजाक नहीं करना चाहिए। अगर कोई भी गंभीर स्थिति आपको लगती है कि बच्चे को दस्त हो रहे हैं, उल्टी हो रही है या सांस लेने में दिक्कत हो रही है, तो आप तुरंत नज़दीकी बाल रोग विशेषज्ञ या अस्पताल में जाके उसको पहले दिखाएं। डॉक्टर के प्रिस्क्रिप्शन के हिसाब से ही दवा लें और किसी भी 5 साल के छोटे बच्चे को कोई भी सिरप ना दें। अगर आपके घर में कोल्ड लिप सिरप या अन्य कोई ऐसी दवाई है जिसके बारे में आपको पता नहीं है, तो आप उसको देने से पहले डॉक्टर की सलाह लें, फिर आगे आप कुछ करें। जागरूक रहें, सुरक्षित रहें और देखते रहें द यूपी लोकल। धन्यवाद।